हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे नए चैनल टेक्निकल टैक्स में। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने गाने की आवाज़ कैसे बदल सकते हैं, रोबोट या बच्चा या ओल्ड मैन की आवाज़ में। तो चलिए मैं आज आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको ये दिख रहा होगा वॉइस चेंजर। इसे सर्च करिए, वॉइस चेंजर। ये आपके नज़दीकी प्ले स्टोर में मिल जाएगा। मैंने ऑलरेडी ही इसे इंस्टॉल कर रखा है। चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि इसका यूज़ कैसे होता है। इसे ओपन कर लीजिए। इसका आपको इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा। सबसे पहले होगा रिकॉर्ड ऑडियो। इसके बाद ओपन एज फाइल। आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं रिकॉर्ड हो जाएगी, और ओपन करना चाहते हैं तो अपनी फाइल से कर सकते हैं। तो चलिए हम अपनी फाइल से करते हैं। इसमें थोड़ा समय लगेगा ढूंढने में, बहुत फाइल है मेरे पास। चलिए, जैसे ज़रूरी था ले लिया हमने। इसमें आपकी आवाज़ चेंज हो जाएगी। ये ऐसे इफेक्ट्स डाल सकते हैं आप इसमें। इसमें बहुत तरह की आवाज़ चेंज होगी। आप अपने मोबाइल में चेक करके देख सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई विल टेक यू न्यू वीडियो फॉर अस। ओके, थैंक यू।